तोता पेड़ पर बैठकर गुल्ली से फल तोड़ रहा होता है। तभी नीचे से एक बत्तख अपने दो बच्चों के साथ निकलती है। अचानक ऊपर से तेज चीख सुनाई देती है और एक बाज झपट्टा मारकर बत्तख के एक बच्चे को उठा ले जाता है। बत्तख घबराकर चिल्लाती है। तोता तुरंत गुल्ली संभालता है और उड़ते बाज पर निशाना लगाता है। गुल्ली लगते ही बाज घबरा जाता है और बच्चा छोड़ देता है। तोता फुर्ती से नीचे आकर बच्चे को बचा लेता है। बत्तख अपने बच्चों को पास कर लेती है और तोता फिर से पेड़ की डाल पर जा बैठता है।